अस्सलाम वालेकुम। मैंने कहीं और से ड्राइविंग शुरू की थी पहले सीखनी, तो मुझे उनकी कोई इतनी ज़्यादा समझ नहीं आई। फिर मुझे किसी ने ये एडवांस ड्राइविंग सेंटर का बताया, तो मैंने इधर से सीखी है। अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने मुझे 10 दिन में बहुत अच्छी सिखाई है और मैं आज अपनी गाड़ी चला रही हूँ। मैं तमाम स्टूडेंट से कहूँगी कि जिसने भी आप सीखनी है आप इनके पास आएँ। माशाल्लाह बहुत अच्छा ये सिखाते हैं। शुक्रिया।